अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपका भी हीटर कम एयर दे रहा है या उसके अंदर से हीट कम आ रही है या आपका फ़िल्टर की लाइट ब्लिंक करके थोड़ी देर के बाद हीटर बंद हो जाता है, ये दोस्तों आप इसकी देख सकते हैं फ़िल्टर की लाइट है। तो आप उसको सर्विस कर सकते हैं, हमारे पास भी भेज सकते हैं सर्विस के लिए, आप ख़ुद भी सर्विस कर सकते हैं। तो दोस्तों सर्विस की इस 3.2 किलोवाट के हीटर की वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड हो चुकी है। अगर आपको देखनी है तो आप चैनल विज़िट करके देख सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।